तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करने वाली आप कैसे साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो वीवो मोबाइल फ़ोन में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आप सबसे पहले चेक कर देना कि कहीं आपके मोबाइल फ़ोन या फिर कुछ डिवाइस पे कनेक्टेड हो तो नहीं है, लाइक स्मार्ट वॉच या फिर ब्लूटूथ वायरलेस नेक बैंड, ये सब में कनेक्टेड तो नहीं है। उसमें सबसे पहले आपको ब्लूटूथ ऑफ़ करना ही चाहिए। ब्लूटूथ ऑफ़ करने के बाद ही आप चेक कर लेना कि आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड है भी या नहीं, ठीक है। अगर उसके बाद भी नहीं हो रही तो मैं आपको बता देती हूँ आपको क्या करना है। सबसे पहले यहाँ आपको सेटिंग में क्लिक कर देना है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद यहाँ आपको स्क्रॉल करके आना है, फिर यहाँ आपको अपडेट चेक करना है। जैसे कि मेरी यहाँ पर अपडेट आई है और मैं इसको बाद में अपडेट करूँगी, तो आपको भी इसमें अपडेट करनी चाहिए, ठीक है। अगर अपडेट की ऑप्शन आए तो इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। अगर इसके बाद भी नहीं हुए तो आपको फ्रेंड्स यहाँ सेटिंग में क्लिक करना पड़ेंगे। उसके बाद यहाँ आपको सर्च बार में क्लिक करके रीसेट में क्लिक कर देना। उसके बाद रीसेट ऑल सेटिंग में क्लिक करना, फिर यहाँ रीसेट ऑल सेटिंग में क्लिक कर देना, ओके। तो सबसे पहले तो रीसेट ऑल सेटिंग में नहीं हो रही तो इरेज ऑल देता क्लिक कर देना। उसके बाद तो सब कुछ इरेज हो जाएंगे। इसीलिए आपको फ़ोटो वीडियो अपडेट करके रखनी चाहिए ड्राइव पे या फिर मोबाइल फ़ोन पे, ठीक है, दूसरे मोबाइल फ़ोन पे, और आप व्हाट्सएप डॉक्यूमेंट फाइल ये सबको भी, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए फ्रेंड्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।